विश्वनाथ को सुमिर मन, धर गणेश का ध्यान। भैरव चालीसा रचूं, कृपा करहु भगवान। बटुकनाथ भैरव भजू, श्री काली के लाल। शीतरमल पर कर कृपा, काशी के कोतवाल। जय जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन में लाली। कर त्रिशूल है कठिन कराला, गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मतवाला। रुद्र बटुक भक्तन के संगी, प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा, चक्र तुंड अमरेश प्यारा। शेखर चंद्र कपाल विराजे, स्वान सवारी पै प्रभु गाजे। शिव नकुलेश चंड हो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने, भैरों काल जगत ने जाने। गायत्री कहे निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल 10 बाण कहाए, मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहें त्र्यंबक सब नर नारी। संहारक सुनंद तव नामा, करहु भक्त के पूर्ण कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट मेटहु सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा, भक्त जनन के काटहु फंदा। कारण लंब आप भय भंजन, नमो नाथ जय जन मन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चरण में नावत माथा। त्वं अष्टांग रुद्र के लाला, महाकाल कालों के काला। ताप विमोचन हरिदल नासा, भाल चंद्रमा पर ही प्रकाशा। श्वेत काल अरुलाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पी मद प्याला। शंकर के अवतार कृपाला, बटुकनाथ चेटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोग लगावे, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सिहावे, दारू राखी धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरो बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुभग सुशोभित कोड़ा। कटि घूंघरा सुरीले बाजत, कंचन में सिंहासन राजत। नर नारी सब तुमको ध्यावहीं, मन वांछित इच्छा फल पावहीं। भोपा है आपके पुजारी, करें आरती सेवा बारी। भैरव भात आपका गाऊं, बार बार पद शीश नवाऊं। आप ही वारे छी जन गाए, ऐलादी ने रुदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे, तो बिन को मोहि भात पिनावे। रोए बटुकनाथ करुणा कर गए, ही वारे मैं तुम जाकर। दुखित भई ऐलादी बाला, तब हर का सिंहासन हाला। समय व्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु करी मत विलम्ब लगाओ, 3 दिवस को भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर धाया, ऐलादी को भात पिनाया। पूर्ण आस बहन की कीनी, सुर्ख चुंदरी सिर धर दीनी। भातु भैरा लौटे बुल व्यामी, नमो नमामि अंतर्यामी। जय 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 भैरव बटुक स्वामी, संकट टार कृपा दास पर कीजिए। शंकर के अवतार, जो यह चालीसा पढ़े, प्रेम सहित